छोटे रिवर साइड गांव में बच्चे बाहर खेल रहे थे, पंछी अपने घर लौट रहे थे और सूरज ढलने के साथ पूरा आसमान नारंगी रंग से चमक रहा था। गांव के मार्केट के पास डॉगी, पायलट कैट और सब विलेजर्स एनुअल लैंटर्न फेस्टिवल की तैयारी में बिजी थे। हर तरफ खुशी ही खुशी थी, लेकिन गांव के बड़े पेड़ों के ऊपर छुपकर बैठा एक छोटा बंदर मोमो कुछ अजीब देख रहा था। नदी के पास पुराने इलेक्ट्रिक स्टेशन से धीरे धीरे काला धुआं उठ रहा था। मोमो टेंशन में आ गया। वो तुरंत पेड़ से पेड़ पर जंप करता हुआ स्टेशन की तरफ पहुंचने लगा। तभी डैमेज्ड इलेक्ट्रिक वायर से डेंजरस स्पार्क्स निकलने लगे। फ्यूल बैरल्स के पास छोटी सी आग लग चुकी थी, लेकिन गांव में किसी ने नोटिस ही नहीं किया। फेस्टिवल की म्यूजिक बहुत लाउड थी। मोमो जोर जोर से चिल्लाया, हाथ हिलाकर सबको वार्न करने लगा, पर विलेजर्स हंसने लगे। देखो, बंदर डांस कर रहा है, बच्चे हंसते हुए बोले। मोमो और ज्यादा घबरा गया। आग हर सेकंड बड़ी होती जा रही थी। अगर फ्लेम्स फ्यूल बैरल्स तक पहुंच जाती तो पूरा गांव एक्सप्लोड हो सकता था। मोमो को कुछ करना ही था। वो सीधा पायलट कैट के एयरप्लेन गराज की तरफ दौड़ा। अंदर पायलट कैट अपना एयरप्लेन रिपेयर कर रहा था। मोमो ने उसका स्कार्फ खींचकर स्मोक की तरफ इशारा किया। पायलट कैट हैरान होकर बोला, क्या हुआ मोमो? लेकिन उसके समझने से पहले ही एक जबरदस्त एक्सप्लोजन ने पूरे आसमान को हिला दिया। इलेक्ट्रिक स्टेशन आग में फट चुका था। ये डर के मारे चीखने लगे। आग तेजी से पास के घरों में फैलने लगी। तेज हवा फ्लेम्स को क्राउडेड फेस्टिवल एरिया की तरफ धकेल रही थी। पूरे गांव में पैनिक मच गया। डॉगी जोर जोर से भौंक रहा था। बच्चे रो रहे थे और विलेजर्स जान बचाने के लिए इधर उधर भाग रहे थे। लेकिन उसी वक्त मोमो सीक्रेटली सबकी जान बचाने लगा। वो रूफटॉप्स पर किसी सुपर हीरो की तरह दौड़ रहा था। रोप्स और वुडन स्टिक्स की हेल्प से उसने कई लोगों को बर्निंग हाउसेस से बाहर निकाला। उसने एक बेबी पपी को सेफली रेस्क्यू किया। स्मोक से भरी गलियों में लॉस्ट बच्चों को सेफ जगह तक गाइड किया। तभी मोमो ने एक और डेंजरस चीज देखी। नदी के पास पुराना ब्रिज टूटने लगा था और बहुत सारे विलेजर्स अभी भी उस ब्रिज को क्रॉस कर रही थी। एक सेकंड वेस्ट किए बिना मोमो इलेक्ट्रिक लाइन्स के ऊपर से स्विंग करता हुआ ब्रिज तक पहुंच गया। ब्रिज को पकड़ने वाली वुडन रोप्स टूट रही थी। मोमो ने एक हैवी सपोर्ट चेन उठाई और उसे एक बड़ी ट्री के आगे टाइटली बांध दिया। ब्रिज गिरने रुक गया। डजन विलेजर्स सेफली बच गए, लेकिन मोमो अब बहुत थक चुका था। धुएं ने आसमान को कवर कर दिया था। उसके फर पर राख जम चुकी थी। फिर भी वो दूसरों की हेल्प करता रहा। उधर पायलट कैट एयरप्लेन से रेस्क्यू टीम्स को गाइड कर रहा था। अचानक उसने आसमान से देखा, मोमो एक बर्निंग बिल्डिंग के अंदर भाग रहा था। मोमो, नो! पायलट कैट चीखा। अंदर एक बूढ़ा डॉग कपल ब्रोकन वुडन बीम्स के नीचे फंसा हुआ था। हर तरफ आग ही आग थी। मोमो ने पूरी ताकत लगाकर बर्निंग वुड को एक एक करके हटाया। आखिरकार उसने एल्डरली कपल को फ्री कर दिया। लेकिन तभी क्रैश! रूफ का एक बड़ा हिस्सा उसके पीछे गिर गया। एग्जिट कंप्लीटली ब्लॉक हो चुका था। आग उनके आसपास फैल गई। फिर पायलट कैट ने एयरप्लेन को डेंजरस लेवल तक नीचे फ्लाई किया। डॉगी ने एयरप्लेन से एक रेस्क्यू रोप नीचे फेंकी। मोमो ने सबसे पहले एल्डरली कपल को रोप से बांधा। उन्हें सेफली बाहर खींच लिया गया। लेकिन जैसे ही मोमो रोप पकड़ने वाला था, फ्लोर उसके नीचे से टूट गया। सबकी सांसें रुक गईं। लास्ट सेकंड में डॉगी एयरप्लेन रोप से जंप करके नीचे आया और उसने मोमो का हाथ टाइटली पकड़ लिया। दोनों बिल्डिंग कोलैप्स होने से पहले सेफली बाहर निकल आए। आखिरकार गांव सेफ था। आसमान से धीरे धीरे बारिश शुरू हो गई। फायर फाइटर्स रिमेनिंग फ्लेम्स को कंट्रोल करने लगे। अगली सुबह सारे विलेजर्स टाउन स्क्वायर में इकट्ठा हुए। बहुत घर डैमेज हो चुके थे, लेकिन हंड्रेड्स ऑफ लाइव्स बच चुकी थी। विलेज चीफ आगे बढ़ा
और बोला, कल रात एक असली हीरो ने हम सबको बचाया। सबने पायलट कैट की तरफ देखा, लेकिन पायलट कैट मुस्कुरा दिया और उसने रूफटॉप की तरफ इशारा किया। वहां मोमो चुपचाप बैठा था। पूरा क्राउड साइलेंट हो गया। अब सबको सच समझ आ गया था। जिस बंदर पर वो हंस रहे थे, उसी ने सीक्रेटली सबकी जान बचाई थी। कई लोगों की आंखों में आंसू आ गए। बच्चे दौड़कर मोमो को हग करने लगे। डॉगी प्राउडली स्माइल कर रहा था। विलेज चीफ ने मोमो के गले में गोल्डन हीरो मेडल पहना दिया। पहली बार उस छोटे बंदर को महसूस हुआ कि वो सच में स्पेशल है। उस रात पूरे गांव ने ग्लोइंग लैंटर्न्स आसमान में छोड़े और शांत गांव के ऊपर मोमो खुश होकर उन रोशनियों को देख रहा था, क्योंकि कभी-कभी सबसे शांत हीरोज ही सबसे ब्रीव होते